यो व्हाट्सअप गाइस, वेलकम बैक टू के स्नैक गेमिंग चैनल गाइस। आज हम लोग खेलने जा रहे हैं GTA 5। और गाइस लास्ट टाइम आपको याद होगा कि जो एक बंदा था गाइस जो बिजनेस करवाता था हमारे फ्रैंकलिन से इलीगल कार्स चोरियां करवाता था गाइस। हाँ, माइकल उसने मतलब फ्रैंकलिन को माइकल की कार चोरी करने का कहा था। और गाइस माइकल की जैसी वो कार चोरी करने आया गाइस, माइकल को पता लग गया। और गाइस माइकल उस कार के बैक वाली सीट में था। और गाइस माइकल ने उसके शोरूम के अंदर जाके वो कार फ्रैंकलिन के हाथों ठुकवा दी। और गाइस माइकल ने फ्रैंकलिन को पैसे दे के उससे तो भेज दिया, मगर गाइस माइकल हमारे ने उस साइमन का बिजनेस बंद कर दिया है। साइमन के हमारे माइकल ने मार लगवाई थी। और गाइस जैसी मार लगाई, मैं मिशन खत्म हो गया, मैंने देखा गाइस मैं इसकी कार चोरी कर सकता हूँ। और गाइस ही मैं वहाँ से गाइस ये भाई कार जाएगा। और गाइस फिलहाल अभी आवाज़ खोलते हैं और खेलते हैं अपनी GTA 5। या गाइस यही मैंने आवाज़ तो खोल लिया है और जल्दी से चलते हैं, देखते हैं आज हमारा मिशन क्या। बाकी आपको मैप पे दिख रहा होगा हमारा मिशन एम नाम से गाइस हमारा मिशन है फिलहाल। अब जल्दी से चलते हैं गाइस। इस कार की आवाज़ बहुत अच्छी है, बहुत ज़्यादा गाइस। स्मूथ भी कार गाइस, इसलिए आवाज़ बहुत अच्छी है इस वाली बंदे की। खैर जल्दी से चलते हैं और देखते हैं हमारा नेक्स्ट मिशन है तो क्या है। क्या गाइस थोड़ी सी माइक काट दी और हम लोग अपनी तकरीबन जगह पे पहुंच गए हैं। गाइस ये मुझे पूरी मतलब एक होती है ना, और गाइस इतनी स्मूथ है ना, पता नहीं क्यों आवाज में गाइस इसकी आवाज बहुत हो जाती है, बहुत ज्यादा गाइस इसकी आवाज। फिलहाल गाइस अभी हम लोग यहाँ पे आ गए हैं। थोड़ी सी हमारी कार टूट गई है, मगर हम लोग अपने घर के पास आ गए। आप मैं भी देख रहा हूँ छोटा सा झट मार के यार क्या है यार, ये बहुत खराब है। बाकी यार मैं आपको तो हमारे माइकल का घर है, जो आपको सामने वाला घर दिख रहा है। फिलहाल अभी आराम आराम से चलते हैं बिना शोर के अपनी कार। यार इसके इंतजार करने में मुझे लगता है गाइस हमारे पास, आपको भी बता दूं, यही ऑडी अपने घर के अंदर ठहरी हुई है, मगर वो ब्लैक कलर गाइस, गोल्डन कलर में गाइस ये ऑडी बहुत अच्छी लगी। बाकी यार माइकल का घर है अपने, तो गाइस वो वाली ओटी चेंज है, मगर गाइस अभी हम लोग इसे फिलहाल अपने गैराज में ठहरा देते हैं इस वाली ओटी को, तो देखेंगे। और गाइस अपने माइकल को तो देखो क्या लग रहा है। तो गाइस अभी हम लोग चलते हैं, यहाँ पे मिशन आया है गाइस, हमने करना है अभी मिशन। और गाइस स्टोरी देखनी है कि हमारी गेम की स्टोरी आ कैसी है। बाकी यार हमारा माइकल अपने अपने घर में घुसा है और अभी रात हुई है, रात से सुबह मतलब सुबह का टाइम है गाइस। अभी लड़ाई हो रही है गाइस, देखिए माइकल की फैमिली है जो आपस में लड़ रही है और माइकल यहाँ अपना बैठ के एंजॉय कर रहा है। गाइस मेरे ख्याल से माइकल की वाइफ और उसकी बेटी के मतलब माइकल की बेटी और उसकी वाइफ की लड़ाई हो रही है, मतलब माँ बेटी की लड़ाई हो रही है। फिलहाल अभी माँ माइकल यहाँ बैठा हुआ है और यहाँ से गाइस माइकल की हमारी स्टोरी शुरू हो गई है। वो गाइस माइकल के सामने फ्रैंकलिन आ गया उसके घर में। What do you want? Man, I'll come by for that drink you offered. That's all. I wasn't really serious about that. What? You're here, whatever. Sit. Guys, Franklin You ain't gonna घर में rob घुस me. आया। Man, I never robbed you. That was just a repossession. Okay. You call it whatever you want to call it. I really don't care. What can I do for you? Shit, I just came by to see if there's something I can help you with. I see you doing well for yourself. Look,
I'm retired. Ain't you a bit young for the pipe, slippers, and staring at a fucking sunset? You know, I've been in this game for a lot of years, and I got out alive. It makes me the right age. भाई फिलहाल अभी माइकल और फ्रैंकलिन की बात हो रही है और गाइस You look like a good kid. फ्रैंकलिन If you want यहाँ my से इससे advice, बात करना है कि give कोई a तो shit उसका up. यार निकला जिससे उसे पैसे You work मिले। hard, screw over फ्रैंकलिन को गाइस everybody सिर्फ that you मतलब love. होता है पैसों से और किसी Hurt, चीज से भी नहीं। rob, kill indiscriminately, and maybe, just maybe if you're lucky, you become a three-bit gangster. It's bullshit. Go to college. Then you rip people off. गाइस ये Get कह रहे paid for it. हैं रॉबरी मतलब इसे Called रॉबरी का कह रहे हैं कि capitalism. ना करो वो होएगा वो मतलब गैंग बन जाएगा। So what I saw ये the इसलिए other कह रहा day है was इसे like दे रहा when है a चॉइस corp की कॉलेज reanimates itself and terrorizes everyone, right? What you saw the other day was a guy dealing with pests. I guess I never saw myself as just a fucking pest. Well, today's lesson's all about humility. Tomorrow we'll try a training montage. A training what? No, I was just lost in an 80s movie fantasy. Yeah, I can see गाइस you spend a माइकल lot मेरे of ख्याल से time मूवी there. में काम As much करता as I था can. मगर So गाइस that's वो why रिटायर you're हो doing चुका है Vinewood मूवी से। thing, right? Maybe I'm here because I'm just. मैं फिलहाल अभी इनके बात को स्किप करूंगा गाइस। Let's take Amanda's car. अभी Hey, Jim. I'm going for a drink with. Dad, shit! I'm in a boat going down the Western Highway. It's been stolen. What? The yacht's been stolen? I was trying to sell it. I know you didn't want it sold, but I need money, and they don't want to buy it. They just want to take it. I'm hiding in the head. You're in. गाइस मुझे आपको समय अभी जो इसका बेटा है वो इसकी बोट बेचने जा Change रहा of था। plans. My darling boy is in trouble. गाइस हम अमेंडा की कार I'll help you out. गाइस जो इसका बेटा है वो एक इसकी याच थी सबसे महंगी वाली गाइस उसे बेचने जा रहा था और गाइस वो अभी उसकी याच को बेचने जा रहा था और गाइस Lesson number one. इसके बेटे ने जिनको वो कार बेची थी उन लोगों ने इसे पैसे नहीं दिए और गाइस उसे भी किडनैप कर लिया और गाइस उसकी शिप को भी वो लोग लेके जा रहे हैं। फिलहाल गाइस माइकल को भी आगे गुस्सा बहुत ज्यादा है जल्दी से और गाइस देखने के होना है Shit, I was making a point. गाइस स्पीड में अपने आप देखेंगे I know it well. Yeah, man. Well, shit, where the boat at? Little shit's been hijacked. They're somewhere on the Western Highway. फिलहाल इसका बेटा है पूरा पागल उसे पैसों से मतलब और किसी But चीज you से can always buy another boat. Yeah, tell my accountant that. गाइस फिलहाल इस दफा माइकल के साथ फ्रैंक But have you come repo it? No, thank you. All right, homie. I ain't your homie. I'm someone you want to impress. Really? Man, I thought you was retired. Why the fuck do I want to impress लोग this आएंगे fucking फ्री में उस motherfucker? लोकेशन पे Because I can मैप still में teach दी you a गई thing है or two. Maybe help you open the मैंने door to आपको all आइडिया the हम joys रोल्स that रॉयस में related रखेंगे parenting issues entail. So I'm gonna help you get this boat back, right? फिलहाल गाइस अभी हम लोग आ गए हैं और गाइस इसके बेटे ने यार याच में काम किया गाइस वो रही याच Yeah, there it is. That's my boat. Your boat's in a fucking hurry, man. गाइस जो Yeah, आप we'll बोट catch है यही है जो रॉबर्ट्स ने चुराई है मतलब माइकल के बेटे से चुराई है We got a plane? Sure. Once I get us up close, you're the boarding party. Why the fuck is the traffic party? गाइस पागल है शिप वाला Peace with love, box. यार शिप वाला Oh ड्राइवर yeah, पागल है that's fine. Just fucking fine. So you got everything, right? Well, you said you wanted to learn the old way. Fuck me. गाइस फिलहाल अभी वो चल गया बाकी यार हम लोग वॉल्यूम कम करते क्योंकि यार मेरी आवाज मुझे बहुत पसंद है फिलहाल गाइस अभी वो मतलब फ्रैंकलिन उसकी गाइस कार पे चढ़ तो गया है और अभी देख रहे हैं तो गाइस फ्रैंकलिन के साथ लड़ाई हो रही है गाइस जल्दी यहाँ से गाइस अभी फ्रैंकलिन ऊपर चल गया और गाइस आप सिनेमैटिक व्यूज भी देख सकते हैं यहाँ से बंदा आया और गाइस माइकल की कार भी पीछे से आ रही है और फिलहाल अभी फ्रैंकलिन को वो बंदा मारा है हम लोग जल्दी से जाते हैं और हमने गाइस उसको गोली मार दी शूट इट है मार तो दिया
बेटा भी यहीं पे है इस बोट में। शिट है। ओह शिट गाइस, इसका बेटा जो है यहाँ पे लटक गई है, देख सकते हैं। फिलहाल अभी उसके बेटे के पास एक बंदा जा रहा था, और गाइस इसका बेटा आ चुका है और जल्दी से, और गाइस बोट भी अभी बचा नहीं है गाइस, शिट। और गाइस एक फ्रैंकलिन फिलहाल अभी बच्चा है, फ्रैंकलिन मतलब गाइस अभी उसकी बोट पे है और हमें जल्दी से जाके फ्रैंकलिन को बचाना है। और गाइस फ्रैंकलिन भी आ गया हमारी कार में। गाइस फ्रैंकलिन को चलने देते, थोड़ी स्लो कर देते हैं, मगर गाइस बोट भी हमने ले लिया है। और गाइस हमारी कार खराब हो गई है। गाइस कितनी गंदी कार गाइस ले रखी है माइकल की वाइफ ने, बहुत खराब है अपनी तरह गाइस। यार गाड़ी गाड़ी खराब हो गई है इसकी इतनी जल्दी गाइस। बाकी मैंने आपको कहा था कि इस गेम की जो फिजिक्स और ग्राफिक्स है यार कमाल के इसलिए गाइस इसकी हर एक चीज तो उसमें है। फिलहाल गाइस अब इसकी बेटिंग साथ बहस हुई, अरे पागल है। Bad judgment call, but shit, Dad, I nearly died, and all you give a shit about is this fucking ball. गाइस जब चलते हैं ट्रक साइड से गुजार के गाइस, अभी हम लोग मेरे साथ जा रहे हैं रिपेयर शॉप पे, तो गाइस जल्दी से चलते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते। फिलहाल गाइस अभी मैं तो आ गया हूँ, हाँ मैं आ गया गाइस लॉस सेंटर में, और गाइस इस कार का धुआं बढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है। इसलिए गाइस मैं भी इसे चला रहा हूँ इस वाले में, और क्या मैं गाइस इस वाले में चला रहा हूँ। और गाइस माइकल ने फ्रैंकलिन को कहा है कि ये इसके बेटे कार रिपेयर करवा के उसके बेटे को घर छोड़ दें। ये गाइस माइकल टैक्सी से चला Man, गया। I'm gonna get the ride fixed, man. They dropped it back off at your house along with this dude. It's all good though, man. You gonna get your head right, all right? All right, listen, thanks for today. I appreciate it. Stop back out to the house, we'll talk. You see? So, man. Hey, sorry we didn't get your boat, man. Yeah. फिलहाल गाइस अब जल्दी से चलते हैं लॉस सेंटोस कस्टम, और गाइस अपनी कार को रिपेयर करवा के गाइस इसके बेटे को घर, अपनी कार को मतलब फ्रैंकलिन ने भी उठाया तो गाइस माइकल की कार को रिपेयर करवा के गाइस जल्दी से उसके बेटे को हम लोग घर छोड़ आते हैं, और आगे देखते हैं गाइस मिशन आप क्या कौन सा मिशन है गाइस। Let's do it, bro. Mama wants a sport. Still need to get you out for one of the races, Franklin. See if you drive as fast as you There talk. you go. फिलहाल गाइस अभी हमने इसकी कार को रिपेयर करवाया, क्योंकि गाइस रिपेयर करवाना था और कोई चीज़ So, करवानी नहीं थी, Woody, और जल्दी से करते हैं हम लोग इसको इसके घर छोड़ देते हैं, All right, man. I'm taking you home. और घर ही छोड़ना है और कुछ भी नहीं करना। Yeah, Frank. All the credit for all God. The home is. गाइस फिलहाल मैं पीछे बहुत तोड़ फोड़ करके इस गाड़ी की रिपेयर करवाने के any बाद, challenge at the moment? हाँ मैं कहता मैं इसकी बहुत तोड़ फोड़ करके आप देख सकते हो गाइस। अभी मैंने रिपेयर करवाई थी गाड़ी की कंपोनेंट मैंने करवा दिया गाइस, अभी मैं उसके बेटे को उसके घर तक तो ले आया हूँ, जल्दी से गाइस उससे छोड़ते हैं और गाइस अपने फ्रैंकलिन कैरेक्टर की आगे स्टोरी I करते didn't हैं। get a job. I've never had a job. It feels like hard work. Life, the days just kind of disappear. Hey, you play क्या Righteous गाइस Slaughter? अबे माइकल की गोल्डन वाली कार भी चाहिए, और गाइस मैंने उसके So, बेटे को since उसके we're घर both छोड़ दिया, unemployed, और we could गाइस हमारा माइकल मतलब फोन पे कांटेक्ट खुल गया माइकल का, और गाइस अभी फ्रैंकलिन माइकल के घर से निकल गया, और गाइस वो जो गोल्डन कार है जो फ्रैंकलिन की वो दिखानी है वो कैसे गाइस। फिलहाल मैं भी गाइस फिलहाल में भी रुको ये कार भी है गाइस जिसके ऊपर से हम लोग मूव कर सकते हैं गाइस। मैं भी माइकल की वाइफ की कार गाइस कार
बाकी यार हमें साइमन की कॉल आई You है। were like a son to me. Employee of the month. Does that mean nothing to you? Man, the dude had a gun to my head. No loyalty, no integrity. You should have taken the bullet. My business, my totally legitimate business. You're fucked, my boy. Fucked. गाइस साइमन को गुस्सा आया गाइस, इसे गाली निकाल के साइमन को अपना चला गया क्योंकि गाइस उसका बिजनेस माइकल ने भगा दिया, वो सिर्फ फ्रैंकलिन की वजह, क्योंकि गाइस वाओ गाइस ऐसे तो हम तो गए। खैर गाइस फ्रैंकलिन की वजह उस साइमन का बिजनेस बंद हो गया क्योंकि गाइस वो इलीगल गाड़ियां चोरी करवा के बेचता था गाइस, इसलिए सही है गाइस साइमन के साथ मेरे हिसाब से देखा जाए तो। सो गाइस आज की इस वाली वीडियो के इतना ही, मिलते हैं गाइस अपनी नेक्स्ट वीडियो में। गाइस लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना।